ये रही जी अपनी गाड़ी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम या सैयदी या रसूलल्लाह व अला आलिक व सहाबिक या सैयदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल है गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की खास रहमत, करम, फजल और शुक्र के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने जमान में रखे, अल्लाह ताला मुझे भी अपने जमान में रखे। आज बहुत ज्यादा गर्मी है और आज हम जा रहे हैं सिटी हाउसिंग सोसाइटी में, तो लेट्स स्टार्ट न्यू ब्रांड फिलो। माशाल्लाह जी, ये हाउसिंग सोसाइटी यहाँ से शुरू होती है और इंटरेस्ट देखें। ये है जी गुजरांवाला की हाउसिंग सोसाइटी, मास्टर सिटी से काफी दूर है ये हाउसिंग सोसाइटी। ये पार्क है और पार्किंग एरिया है, यहाँ पे कार पार्क करके हम पार्क में आ चुके हैं। पार्क लाजवाब बेहतरीन पार्क है। ये मैप है, लेआउट थीम पार्क, कहाँ पे जू है, कहाँ पे पार्क है, ये सारा नक्शा इसमें ऐड किया गया है। सबसे पहले हम जाएंगे जू की तरफ, क्योंकि बच्चे फरमाइश कर रहे हैं कि पहले हमने एनिमल्स देखने हैं। पार्क के नज़ारे लेने के बाद हम सीधा जा रहे हैं ज़ू की तरफ। वहाँ पे जाके देखते हैं कि कौन कौन से एनिमल्स रखे हुए हैं इन लोगों ने। स्पेशली बच्चे लोग बहुत खुश होंगे देखते हुए। जब इंटर होते हैं तो सबसे पहले हमें देखने को मिलते हैं ये वाले गुरीले बंदर हैं, और देखें कितने खौफनाक हैं भाई साहब। ये ट्रेन आ रही है, माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लग रही है, पूरा चक्कर लगाती है, पूरी पार्क का जो है ना चक्कर लगाती है, और कितनी खूबसूरत लग रही है। और ये हैं जी गुरीले, एक ये है, एक ऊपर है, दो तीन हैं। और सबसे पहले ये देखने को मिलते हैं पार्क।
کے بعد باری آتی ہے یہ مارخور جو کہ ہمارا قومی جانور بھی ہے. ماشاءاللہ اس کے سینگ دیکھیں یار گائز، سینگ چیک کریں اس کے کتنے بڑے بڑے ہیں اور خوبصورت بھی کتنے لگتے ہیں. اور یہ اس کا ایک سینگ لگتا ہے ٹوٹ گیا ہوا ہے، یہ دیکھیں میں دکھاتا ہوں. اوئے ہوئے اس کا سینگ جو ہے نا ٹوٹا ہوا ہے، اوپر پٹی کی ہوئی ہے بھائی صاحب. اللہ رحم کرے، شاید آپس میں یہ لڑتے ہوں اور سینگ اتنے اتنے بڑے ہیں اس وجہ سے یہ ٹوٹ گیا ہو، یہی وجہ ہو سکتی ہے. اس کے بعد جی یہ بڑے والے ہیں، یہ بھی ہرن کی ہی کوئی قسم ہے لیکن یہ بڑے ہیں. یہ بھی بہت پیارے لگ رہے ہیں، لیکن سب سے یہ مین جو مجھے اچھی لگی ہے نا چیز، ان کی سپیس بہت زیادہ ہے، مطلب کہ جو پنجرے میں جو بند ہے نا یہ بہت بڑے بڑے ہیں، ایزیلی جانور اس میں ایزی فیل کرتے ہوں گے. یہ کتنے پیارے ہیں، مور ہیں یہ. ایک وہ رہا کبوتر، اور یہ دیکھیں جگاڑ بنایا ہوا ہے کبوتروں کا رہنے کا، اور ساتھ میں ہے مور. یہ رہا مور، ایک وہ رہا. اس کے بعد یہ جانور چیک کریں ماشاءاللہ، یہ بھی خوبصورت ہے. اس کو شاید نیل گائے بولتے ہیں یا پتہ نہیں، مجھے کوئی صحیح معلوم نہیں ہے کیا بولتے ہیں اسے. خیر یہ دیکھیں وائٹ کلر کے ٹائیگر ہیں، سفید چیتے بھی بول سکتے ہیں آپ انہیں. یہ بہت کمال کے ہیں بھائی صاحب، ان کو دیکھتے ہیں قریب جا کے. اس کے بعد آپ کو دیکھنے کو ملے گا یہ بنگال ٹائیگر، بنگالی ٹائیگر ہے، یہ انڈین بنگال ٹائیگر ہے. اور اس کی جو لکنگ ہے وہ دیکھیں ماشاءاللہ. لیکن ایک بات ہے، گرمی آج بہت زیادہ ہے، صبح بارش بھی ہوئی تھی لیکن گرمی کی وجہ سے یہ سارے جانور جو ہے نا نڈال ہوئے ہیں. یہ ہے اس کی چیتا، پینتھرا پیرٹ، یہ پینتھر تھا، پینتھر بھی بولتے ہیں اسے. یہ دیکھیں پودا ماشاءاللہ، کیا لکنگ دکھا رہے یار، خوبصورت. یہ چیئر بیٹھنے کے لیے بنائی ہوئی ہے لکڑی کی یا شاید سیمنٹ کی ہے، لیکن کمال. یہ چیک کریں سین. اس کے بعد آپ کو یہ لائن دیکھنے کو ملیں گے، بچارے یہ بھی گرمی سے مرے پڑے ہیں، گرمی بہت زیادہ ہے اس لیے. حالانکہ پوری فیسلٹی ہے، جنگلے بھی کھلے کھلے لگائے ہوئے ہیں، ساتھ میں ان کو پانی دیا ہوا ہے، کولر وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، لیکن گرمی ہے نا اس وجہ سے یہ بچارے نڈال ہوئے ہیں. تھوڑا سا ہی آگے جائیں تو کمال، یہ سفید شیر وائٹ لائن پینترا لیو، یہ اس کی اسپیسیفکیشن لکھی ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ، لیٹے ہوئے ایک وہ لیٹا ہوا ہے، ایک پیچھے فیمیل ہے، آگے میل ہے. اور ان کے ہیں جی ادھر کیوٹ کیوٹ کڈس، ایک یہ رہا اور تین رہے ادھر. یہ میں کیمرہ کرتا ہوں اس طرف، یہ دیکھیں 1, 2, 3 اور 4 کتنے کیوٹ ہیں. لیکن بھائی صاحب یہ اندر ہی اچھے لگتے ہیں، پنجرے کے اندر، باہر تو کیوٹ شوٹ نہیں لگتے یہ، لیکن دیکھنے میں سو کیوٹ ہیں. وائٹ ٹائیگر ان کو نام دیا گیا ہے اور واقعہ میں یہ وائٹ ہیں.
थोड़ा सा आगे चलें तो ये मिलते हैं बारह सिंगे, डियर भी बोलते हैं इनको। ये देखें सिंग, इसके चक्कर हैं, क्या कमाल सिंग है भाई। वो देखें कितने क्यूट लग रहे हैं, चारा खा रहे हैं और मज़े कर रहे हैं। ये जो आप जंगले देख रहे हैं ये बेसिकली जिराफे के लिए थे। पिछली दफ़ा इसमें तीन जिराफे थे लेकिन इस दफ़ा नहीं हैं, इस दफ़ा वो छोटे छोटे डियर छोड़े हुए उन लोगों ने। ये वैसे बेसिकल जो ना जिराफे का घर है, जिराफे इधर थे। उसके बाद ये लाइन तो बहुत ही खूबसूरत है, वाइट कलर है इसको और काली काली ऊपर लाइनें लगी हुई हैं, खुदा की कुदरत है। यहाँ पे बहुत कलेक्शन है भाई, शेरों की कलेक्शन कमाल है। ये देखें इसका मुंह इधर, इसकी तरफ। थोड़ा सा आगे जाएं तो ये बंगाली शेर, बंगाल टाइगर, और ये भी कमाल का है पैंथर। ये देखें ये छुपा हुआ है, ये माशाल्लाह इसकी लुकिंग चेक करें, सुभान अल्लाह। इसके बाद आगे आप देख सकते हैं बारह सिंगा, और ये इसके सिंग सुंग तो नहीं है लेकिन इसको भी बारह सिंगा ही बोलते हैं। मुजम्मल भैया साथ में खिंचवाएंगे पिक्चर और इंजॉय कर रहे हैं बच्चे, माशाल्लाह जानवर हर किस्म के जानवर हैं इधर। और ये देखें ये है जी असल में बारह सिंगा, इसके सिंग देखें यार, खुदा की कुदरत है। लेकिन ये भी लंगड़ा लंगड़ा के चल रहा है, अल्लाह जाने इसको क्या मसला है। गाइज इसको क्या बोलते हैं मेरी समझ से बाहर है, इसका कोई मेंशन भी नहीं किया हुआ बाहर, जो भाई जानते हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सबसे ज़्यादा खूबसूरत जो जानवर है ना वो मुझे ये लगा है, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा क्यूट अटकेलियाँ करते हुए बहुत प्यारे लगते हैं। ये है झूला और अभी हम वापस जाने की कर रहे हैं तैयारी। प्यास लगी है, प्यास लगी है तो ले लेते हैं अभी उधर से पेप्सी वेप्सी भी। क्या क्या वो हरम फातमा ने, हरम फातमा आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। बाबा कैसे करते हैं, बाबा कैसे सोते हैं, बाबा कैसे सोते हैं। गर्मी बहुत है और बच्चों को लगी है प्यास, तो हमारे वन एंड ओनली नज़ीर भाई पानी लेने गए हैं, साथ में लेंगे पेप्सी और साथ ये लेंगे ये वाले। सब व्यूवर्स बताएं कमेंट्स बॉक्स में कि आपने अपनी जुबान में आप इस चीज को क्या बोलते हैं। तो पानी हमने ले लिया, अभी पियेंगे और वापसी का करेंगे रास्ता नापेंगे। इसमें बैठना, सुपर कार में बैठना। चलो ये रही जी कार, इस्माइल कह रहा है कि मैंने कार के ऊपर बैठना, लेकिन कार वाले भैया कहते हैं कार है जी खराब इसलिए बंद है तो नहीं बैठ सकते। ये देखें कॉटेज कितनी प्यारी है और
कमाल की रेवोल्यूशन हुई हुई है यार इधर। ये है जी कैफेटेरिया, यहाँ पे आप कुछ भी ले सकते हैं, बिस्किट, चाय, खाना वाना, कुर्सियाँ लगी हुई हैं बैठ के खाने का, आप मज़ा ले सकते हैं इधर। ये रही जी इधर कंटीन दूसरी साइड, यहाँ पे हर चीज़ अवेलेबल है, जैसी आप चाहें वैसी ही मिल जाए। बाकी पार्क में मुख्तलिफ किस्म के झूले लगे हुए हैं, कुछ झूले ख़तरनाक हैं और कुछ बच्चों के लिए हैं। ये जैसे ये ट्रेन है, मिनी ट्रेन है, लेकिन ये भी बंद पड़ी है। इस्माइल हमारा फुल ट्राई में है कि कोई ना कोई झूला लिया जाए, तो जो बच्चों वाला झूला है ना वो दिलाते हैं इनको, क्योंकि बड़े बड़े झूले हैं उनसे डर लगता है भाई साहब। ये बहुत बड़ा झूला है, यहाँ पर मजम्मल हाथी कोई भी नहीं लेगा इसमें, तो देखते हैं कोई झूला आसान सा हो वहाँ पे जाके इनको झूला जलाते हैं। आप मेरे सामने ये झूला देख रहे हैं, इनकी टिकट लेने गया है मुजम्मल। झूला लेना है फातमा जी? ए फातमा, टिकट परचेज करके हमारे जवान बैठ चुके हैं घोड़ों पे। ये मुजम्मिल है, हादी है, आयजा है, और ये मेरा इस्माइल फुल एंजॉय करते हुए माशाल्लाह, और साथ में अब्दुल हादी, आयजा, आयशा सभी बैठे हुए हैं छोटे बच्चे, और खूब एंजॉय कर रहे हैं। ये झूला ठीक है बच्चों के लिए। ये छोटे बच्चों के लिए परफेक्ट है, बड़े बड़े झूले हैं वो बच्चे नहीं ले सकते, बच्चे क्या बड़े भी नहीं ले सकते। फातमा पार्क में फुल एंजॉय करते हुए, फातमा मज़ा आया, मज़ा आया, मज़ा आया फातमा, फातमा मज़ा आया। पार्क अभी रात का टाइम है तो अभी वाला फुल रौनक है अल्हम्दुलिल्लाह पार्क में, और काफ़ी एंटरटेनमेंट की है। गुजरा वाला मास्टर सिटी दूसरा सिटी है जी, इसमें है पार्क माशाल्लाह। ये मेरी गुड़िया मुझसे बातें कर रही है, कहती झूला लाया तो फिर कहती है फिर दोबारा झूला लेना, फिर लेना झूला। अभी जी रात हो चुकी है, हम 2 बजे के निकले हुए हैं, खाना खा के हम निकले थे, फजर और रैन फुल एंजॉय कर रही हैं माशाल्लाह, और साथ में इस्माइल। तो अभी हम जाने लगे हैं वापस, वापसी पे खाएंगे अच्छा सा डिनर। वो ये रही हमारी गाड़ी, नहीं भाई ये नहीं गाड़ी हमारी, ये पीछे वाली ये है हमारी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। हम खैबर शनवारी रेस्टोरेंट पे पहुंच चुके हैं, जहां पे हमें बहुत मज़ेदार और डिलीशियस डिनर करवाएंगे हमारे नज़ीर भाई। नज़ीर भाई की तरफ से आज डिनर है, ऐसे तो 3-4 दिन उनके पास ही हैं, लेकिन आज स्पेशल किस्म का डिनर जो कि होटल में है, शनवारी होटल में, नईम भाई और अपने
बच्चों के साथ बैठा हुआ है, रायता आ चुका है, बर्तन लग चुके हैं और कढ़ाई हमारी रेडी है, मटन कढ़ाई। वो गाइस किस किस के मुंह में पानी आया है, मेरे मुंह में तो पानी आ चुका है। तो गाइस इसी के साथ आज का व्लॉग ख़त्म करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुमान में रखे, अल्लाह ताला मुझे भी अपने इस ज़ुमान में रख, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मेरे इस चैनल का भी बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जो मेरे चैनल पर नए हैं उन सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें ताकि आप मज़ीद मज़े मज़े की वीडियो देखने को मिले। आज की वीडियो का करते हैं एंड, अल्लाह हाफिज़।